What's up, guys? What's up? Hello, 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 hello. How are you guys? So, are you ready, guys? Are you ready to learn something very interesting in this motion and time chapter? So, come and let's go with Seema ma'am. Chalo, chalte hain phir. Chalo, jaldi chalo, jaldi chalo, guys. Okay, okay, okay. That's great. So today we are going to learn about motion and time, some more topics in that chapter. Okay, so first of all, let me introduce myself. My name is Seema Priya. I'm a science educator. I have done my master's in physics. I'm having 4 years of teaching experience in school, guys. I taught around 4,000 students from class 6 to 10th, okay, math and science subject. I have done my BEd and also qualified CTET. So I always wanted to be part of this Sun Academy because it's the largest learning platform, guys. So a warm welcome to this crack CBSE Class 7 with India's largest learning platform. So let's start with an Academy Learn Plus subscription, guys. Here you are getting live classes for all the subjects. Weekly quizzes hote hain, guys. Live doubts solving live classes hote hain where you can solve your doubts. If you stuck somewhere, if you're not understanding anything, then this is the place, guys. Practice questions milte hain aapko, test series hoti hai. So there are so many things, guys. If we talk about the features, guys, ghar mein baithe baithe you learn live from the comfort of your home, guys. Unlimited access, guys. Top educators are there to take your or conduct your classes. Here, your syllabus are made by your educator according to your exam point of view. Regular solving, doubt solving sessions hote hain, guys. Live test series hoti hain. Study material bhi, if you go to special classes, guys, aap wahan pe aapko study materials bhi provided hain. Here, you are getting answer writing sessions also, mentorship and guidance. So, kaafi sari cheeze mil rahi hain. So, guys, if we talk about plus courses, then India's best educators are there to take your classes. Interactive live classes hoti hai, live test quizzes hoti hai, where you can analyze where you are lacking, how much more you need to improve. So, everything you get here. If we talk about iconic subscription, guys, here you are getting personal mentor, all the benefits of plus courses as well. And at the same time, live doubt solutions hote hai. Live doubt solution mein aap, agar, if you stuck somewhere, अगर आपको कोई चीज समझ नहीं आ रही है, डेफिनेटली आप उसे क्लियर कर सकते हो. योर पेरेंट्स कैन ऑल्सो कनेक्ट हियर, गाइज. योर पेरेंट्स कैन ऑल्सो कनेक्ट हियर. दे कैन ऑल्सो गेट योर फीडबैक. यहाँ पे स्टडी प्लानर्स भी होते हैं. सो प्लस में इतने सारे बेनिफिट्स मिल रहे हैं आपको, गाइज. एंड आइकॉनिक में भी आप देख सकते हो, सो मेनी बेनिफिट्स आर देयर. नाउ इट्स योर टर्न, गाइज. यहाँ पे क्रिएटिव कॉर्नर भी है. बियॉन्ड द स्कूल सिलेबस, गाइस, देयर आर 13 कोर्सेज. इंडियन हिस्ट्री, थ्रू एजेस, फाइनेंशियल लिटरेसी, रोबोटिक्स, इन सब और भी काफी सारे हैं, गाइस. इफ वी टॉक अबाउट एंटरटेनर्स कॉर्नर, मैजिक ट्रिक्स है, फिल्म मेकिंग, म्यूजिक, बहुत सारी चीजें हैं. ओरेटर्स कॉर्नर की बात की जाए, डिबेटिंग, पब्लिक स्पीकिंग, इफेक्टिव कम्युनिकेशन, गाइस. वन थिंग आई वॉन्ट टू शेयर विद ऑल ऑफ यू, that there are so many people in this world, guys, who are very intelligent. Unke level tak shayad koi pahunch bhi na paaye, but if we talk about their confidence level and if they have to speak something in front of anyone, wahan pe wo fir nahi ho pata hai, theek hai, because of the lack of confidence, guys, because of the lack of confidence. That's why here you are getting this opportunity, guys. Personality development sabse main hota hai. जहां पे आप अपने आप को, आपके पास कितना नॉलेज है आज के टाइम में, उससे ज्यादा मैटर करता है कि हाउ यू रिप्रेजेंट योरसेल्फ इन फ्रंट ऑफ एनीवन. ओके, बुक लवर्स कॉर्नर भी है, गाइस. ब्लॉगिंग, मास्टरिंग, स्टोरी टेलिंग, एवरीथिंग इज देयर. सो कम एंड जॉइन अन एकेडमी, गाइस. देयर इज अ डेली T20 फाइनल टेस्ट सीरीज भी है, गाइस. यहाँ पे 20 मिनट्स में आपको 20 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है. यहाँ पे आपको क्लास 6, 7, 8 का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है. यू कैन यूज दिस कोड एंड गाइस, एंड देन यू कैन गाइस, आप बहुत ही जल्दी ये T20 सीरीज भी कर सकते हो. अटेंड माय कोड, यू नो माय कोड SEEMA10. दिस इज माय कोड, बच्चा.
दिस इज माई कोड SEEMA10, दिस इज माई कोड, यूज दिस कोड. नाउ नेक्स्ट इज गाइज वॉट यू हैव टू डू नेक्स्ट, सिंपली यू हैव टू गो टू प्ले स्टोर एंड अकेडमी लर्निंग ऐप इंस्टॉल कीजिए एंड कम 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 एंड ज्वाइन दिस दिस अन अकेडमी. ओके बाय बाय बाय. टेलीग्राम ऐप इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, बाय दिस ग्रुप is must to join because guys here you are getting all kind of notification and informations guys, kaun si live classes hone wali hain, kaun kaun si events hone wale hain, everything you will get from here. If we talk about live classes guys, top educators are there to conduct your classes. Theek hai, if we talk about comprehensive syllabus then 29 courses are available in science, 2 upcoming. In maths there are 24 courses, 8 upcoming. In English there are 18 courses, 2 upcoming. In social science, there are 17 courses, 1 upcoming. In Hindi, there are 4 courses available. If we talk about test courses, guys, then this much you have to pay for. You can see the prices. And if you go for any home tuition or personal institute, कोई भी कहीं पे भी आप बाहर भी जाओगे shop, किसी बाहर भी किसी institute को join करोगे, definitely twice या 3 times ज़्यादा आपको pay करना पड़ेगा. And if you will use my code, guys, 10% extra discount मिलने वाला है. Please come and join. Use my code. If we talk about iconic subscription, guys, this much you have to pay. And if you will use my code SEEMA10, then again you will get 10% extra discount. Are you guys ready for the chapter, guys? As again, let me start this chapter again. I am taking only the introduction part again. ठीक है, ताकि आपको पता चले कि हम क्या कर रहे हैं. We are doing actually motion. So do you know the meaning of motion? Any object is said to be in motion if it changes its position with respect to time. अगर वो अपने position को change कर रहा है time के according, that means that object or person is in motion. Look at here, guys. Look at here. So ये cycling कर रहा है. It means, guys, he is in motion. ये motion में है. So this shows that this person is in motion. So इसे motion कहते हैं. I think हम पहले ही discuss कर चुके हैं इस चीज को. Is it clear to all of you? Motion clear है? Now, guys, next is measurement. Do you know one thing? Agar hum measurement ki baat kare, the comparison of unknown quantity with the known fixed quantity is termed as measurement. Measurement kya hota hai? Kisi bhi cheez ko napna, mapna. Wo kaise hota hai? Guys, jaise ki agar main 4 meter likh rahi hu, to isme ye jo hai, guys, ye meter jo hai, wo fixed hai. So this is your fixed quantity. Aur ye jo 4 hai, ye number hai. तो ये आपका अननोन क्वांटिटी या ये चेंज होता रहता है. सो कभी भी हम कोई भी मेजरमेंट करते हैं गाइस, अगर इफ आई एम राइटिंग हियर 5 किलोमीटर, इफ आई एम राइटिंग 10 मिनट्स, सो गाइस ये जो मिनट्स है ये हमारा फिक्स्ड है, ये 10 जो है ये चेंज होता रहता है. तो इन्हीं दो चीज को मिला के मेजरमेंट बनता है. यूनिट होती है एक, तो द नोन फिक्स्ड क्वांटिटी को यूनिट कहते हैं. जस्ट नाउ आई हैव टोल्ड यू, ठीक है, अगर मैं 5 मीटर की बात कर रही हूँ, ठीक है, 6 सेंटीमीटर की बात कर रही हूँ, ठीक है, 10 आवर्स की बात कर रही हूँ, तो ये जो यूनिट्स हैं, ये यूनिट्स जो हैं, ये सब फिक्स्ड है, ठीक है, ये सब फिक्स्ड है, ठीक है, ये भी फिक्स है, ये भी फिक्स है. लेकिन नंबर की अगर हम बात करेंगे तो नंबर ऑफ यूनिट वो चेंज होता रहता है, ये चेंज होता रहता है अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन. इज दिस क्लियर? सो गाइज, लास्ट क्लास में भी मैंने आपको बताया था कि एशियन टाइम में हम फुट स्टेप्स यूज करते थे, रोप यूज करते थे, हैंड स्पैम यूज करते थे, आर्म लेंथ यूज करते थे, ठीक है, क्योंकि उस टाइम गाइस टेक्नोलॉजी इतनी नहीं थी, इतना हमारे पास कुछ ज्यादा चीजें नहीं थी. सो गाइस जितनी चीजें हमारे पास थी उन्हीं को यूज करके लोग उसी से कुछ कुछ काम किया करते थे. नाउ दैट टाइम ऑल्सो गाइज वहां पे भी मेजरमेंट की जरूरत पड़ती थी, तो वो लोग अपने फुट को इस्तेमाल करके, रस्सी को, रोप को, हैंड स्पैम को, आर्म लेंथ को यूज करके मेजरमेंट करते थे. आज के टाइम में तो गाइस आपके पास मेजरिंग टेप है, स्क्रू गॉज है, रूलर है, वर्नियर स्केल है, देयर सो मेनी थिंग्स गाइस. मॉडर्न इंस्ट्रूमेंट्स तो आपके पास बहुत सारे हैं, बट क्या डिफरेंस था? डिफरेंस ये था गाइस कि एशियन टाइम में जरूर वो लोग मेजरमेंट करते थे,
और वो उसी के अकॉर्डिंग अपनी लाइफ को बिताते थे, ठीक है, उसी मेजरमेंट के साथ चलता चलता था सब कुछ, लेकिन वो करेक्ट एग्जैक्ट मेजरमेंट थोड़ी ना दे सकता है। फुटस्टेप एक बच्चे का अलग होता है, बड़े का अलग होता है, एक यंग इंसान का अलग होता है जो 16, 17, 18 ईयर्स का है। तो गाइस ये कभी भी एग्जैक्ट सिमिलर आर्म लेंथ भी डिफरेंट होती है, हैंड स्पैन कभी रोप की भी बात करें। सो गाइस कहीं ना कहीं हमें एशियन टाइम में जो भी हम इंस्ट्रूमेंट यूज करते थे वो हमें एग्जैक्ट मेजरमेंट बिल्कुल एक्यूरेसी नहीं देता था। बट नाउ गाइस इन मॉडर्न इंस्ट्रूमेंट्स गाइस वी गेट द प्रॉपर एक्यूरेट मेजरमेंट और एक्यूरेसी, और वी आर गेटिंग एक्यूरेसी इन एवरीथिंग। ओके, सो कहीं ना कहीं ये हमारे लिए था। सो आई थिंक आपको लर्न करना चाहिए कि पहले के टाइम और आपके टाइम में क्या क्या चेंजेस आए हैं मेजरमेंट में। नाउ गाइस आवर नेक्स्ट टॉपिक व्हिच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज टाइप्स ऑफ मोशन। सो गाइस देयर आर सो, मतलब बेसिकली आप आपकी बात की जाए यहाँ पे इन्होंने थ्री लिखा है लेकिन फोर भी होता है। देर आर फोर टाइप्स, ठीक है, यहाँ पे फोर टाइप ऑफ होता है बेसिकली आपका, ठीक है। आपके और भी बहुत सारे टाइप्स हैं लेकिन आपको अभी सिर्फ फोर ही पढ़ना है, ऐसा नहीं है कि चार ही टाइप है। अभी आपको पढ़ना है रेक्टिलिनियर, रोटेशन, सर्कुलर मोशन एंड आपका ऑक्सिलेटरी मोशन, ठीक है। ये चार चीजों के बारे में, चार मोशन के बारे में हम पढ़ेंगे आज, ठीक है, और बहुत अच्छे तरीके से भी ट्राई टू लर्न इट इन इन वेरी इजिएस्ट वे, ठीक है। आई विल ट्राई टू मेक इट इजी फॉर ऑल ऑफ यू। ओके, जस्ट स्टार्ट विद रेक्टिलिनियर मोशन गाइस। रेक्टिलिनियर जिसका दूसरा नाम ट्रांसलेटरी मोशन भी होता है गाइस, व्हेन अ बॉडी इज मूविंग इन अ स्ट्रेट लाइन। ओके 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 एंड गाइस स्टिल आई एम, मैं आपकी चैट्स भी पढ़ सकती हूँ यहाँ पे, ठीक है। सो गाइस आपको अपने जो भी डाउट्स हैं यू कैन आस्क आस्क हियर। मैं यहाँ पे देख रही हूँ आपकी चैट्स, तो आई एम वेटिंग कि आप बोलो कि यस मैम आई हैव अंडरस्टूड एवरीथिंग। ओके, सो मैं आप आगे का समझा रही हूँ। द फर्स्ट टाइप ऑफ मोशन इज रेक्टिलिनियर और ट्रांसलेटरी मोशन गाइस। रेक्टिलिनियर ट्रांसलेटरी मोशन का मतलब होता है व्हेन अ बॉडी इज मूविंग इन अ स्ट्रेट लाइन विदाउट चेंजिंग इट्स डायरेक्शन। कोई भी ऑब्जेक्ट अगर ऐसे चल रहा है बिना अपने पोजिशन को चेंज किए हुए सीधे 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 चल रहा है, दैट इज कॉल्ड एज रेक्टिलिनियर मोशन। एक स्ट्रेट, जैसे कि कार एक रोड पे चलती है। लुक एट हियर गाइस, चिंता क्यों कर रहे हो, मैं आपको आई एम शोइंग यू, आई हैव मेड। सो गाइस ये क्या है, ये एक रेक्टिलिनियर मोशन है बच्चा, रेक्टिलिनियर मोशन शो कर रहा है। बिकॉज रेक्टिलिनियर मोशन मींस व्हाट, रेक्टिलिनियर मोशन की मतलब कि एक ही पाथ पे बिल्कुल स्ट्रेट चलना बिना पोजीशन चेंज किए हुए, दैट इज नोन एज रेक्टिलिनियर मोशन। इज दिस क्लियर गाइस, इज दिस क्लियर, आर यू गेटिंग एवरीथिंग, समझ आ रहा है सब कुछ, ठीक है गाइस। सो रेक्टिलिनियर मोशन, आई होप कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। रेक्टिलिनियर मोशन मींस इफ एनी ऑब्जेक्ट मूविंग ऑन अ स्ट्रेट लाइन विदाउट चेंजिंग इट्स डायरेक्शन, दिस इज नोन एज रेक्टिलिनियर मोशन। ओके, हैव यू गॉट इट। नाउ लुक एट द नेक्स्ट टाइप, नेक्स्ट इज कॉल्ड एज सर्कुलर मोशन। सो व्हेन अ बॉडी मूव्स इन अ शेप ऑफ अ सर्कल अबाउट अ फिक्स्ड पॉइंट एंड अ फिक्स रेडियस, देन द बॉडी इज सेट टू बी अ सर्कुलर मोशन। सर्कुलर मोशन मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट अगर सर्कल में रोटेट कर रहा है, लेकिन सर्कल में घूम रहा है, मूव्स इन अ सर्कल, बट गाइज एट द सेम टाइम, ऐसा नहीं है कि यहां से सर्कल गया फिर दूसरी तरफ मूव कर गया, सर्कल में ही मूव करना है, फिक्स्ड पॉइंट पे, फिक्स्ड रेडियस पे, ठीक है। मतलब कि अगर मैं ड्रॉ करूं, ठीक है, अगर मैं एक सर्कल ड्रॉ करूं, ठीक है, ये रेडियस अगर 2 सेंटीमीटर है तो हर एक तरफ से 2 सेंटीमीटर ही होगा, ठीक है, हर एक, क्योंकि रेडियस एक सर्कल का हर जगह से सेम होता है। तो अगर इस सर्कल के चारों तरफ कोई भी ऑब्जेक्ट अगर इस घूमेगा ना इसके चारों तरफ, उसको हम सर्कुलर मोशन कहते हैं। इज दिस क्लियर गाइस, इज दिस क्लियर, सर्कुलर मोशन आ गया है समझ, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, मोशन ऑफ अ प्लैनेट अराउंड द सन। ये सन है, सन के चारों तरफ जो प्लैनेट्स जो है वो मूव करते रहते हैं ऐसे ऐसे चारों तरफ, उस मोशन को हम कहते हैं सर्कुलर मोशन। इज दिस क्लियर, इज दिस क्लियर गाइस, आपको आ रहा है समझ। इफ यू हैव एनी डाउट प्लीज राइट इट इन द चैट बॉक्स, आई विल सी इट, मैं देख लूंगी, ठीक है, आई विल मेक इट क्लियर,
मैं आपको एक पूरा डाउट सेशन लूंगी जिसमें मैं आपको सब कुछ क्लियर करूंगी। लुक इट योर गाइस, नाउ सर्कुलर मोशन को देखो। सर्कुलर मोशन में किस तरीके से प्लैनेट्स जो है सन के चारों तरफ किस तरीके से घूम रहे हैं, हाउ दे आर मूविंग। सो दिस इज कॉल्ड एज गाइस, दिस इज कॉल्ड एज रोट दैट सर्कुलर मोशन। सो सर्कुलर मोशन मीन्स गाइस, सर्कुलर मोशन मीन्स that when any object moves in a circle at a fixed point in a fixed radius that is called as circular motion। is this clear guys? ऐसा नहीं है कि एक तरफ से 4 radius 4 सेंटीमीटर, एक तरफ से 2, देन अगली तरफ से 8 सेंटीमीटर, फिक्स्ड होना चाहिए बिल्कुल एग्जैक्ट सेम हर तरफ से। इज दिस क्लियर? नाउ नेक्स्ट इज गाइस, हैव यू अंडरस्टूड? ओके, थैंक यू थैंक यू थैंक यू गाइस। नाउ लुक एट द नेक्स्ट ईयर, रोटेशनल मोशन गाइस। सो रोटेशनल मोशन कैन बी डिफाइंड एज अ मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट अराउंड अ सर्कुलर पाथ, ठीक है, इन अ फिक्स्ड ऑर्बिट। इट कैन ऑल्सो बी डिफाइंड एज अ मोशन ऑफ अ बॉडी इन विच ऑल ऑफ इट्स पार्टिकल मूव्स इन अ सर्कुलर मोशन विद अ कॉमन एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है। इसको हम सीलिंग फैन, इसका एग्जाम्पल हो सकता है अर्थ का रोटेशन। गाइस रोटेशनल मोशन का मतलब क्या है? आप अपनी जगह पे खड़े हो जाओ और ऐसे ऐसे घूमने लग जाओ। ये जो ऐसे ऐसे घूम रहे हो आप, इसको हम कहते हैं रोटेशन मोशन। मतलब मैं अपनी जगह पे खड़े होके अपने ही फिक्स एक्सिस पे घूमने लग जाओ। फैन को देखा है, फैन कहीं इधर उधर नहीं हिलता, अपने फिक्स एक एक्सिस पे ही घूमता है। तो आपका मोशन ऑफ द सीलिंग फैन और या अर्थ का रोटेशन हो गया अपने ही एक्सिस पे, उसको हम कहते हैं रोटेशन मोशन, रोटेशनल मोशन। इज दिस क्लियर गाइस? इज दिस क्लियर? ओके, थैंक यू सो मच। नाउ लुक एट योर रोटेशन मोशन, मैंने हर चीज आपके लिए रखी हुई है गाइस। सो दिस इज एक्चुअली योर रोटेशन, रोटेशनल मोशन गाइस, ये आपका रोटेशनल मोशन है। इज दिस क्लियर गाइस? आप सबको समझ आ रहा है? आर यू गेटिंग एवरीथिंग? So this motion is known as rotational motion. I think, I hope you all have understood and you are understanding everything. That's great, guys. That's great. So this motion is known as rotational motion. अपने एक्सिस पे रोटेट करना. Okay. If we talk about the fan, guys, ceiling fan, देखो. Look at here, guys. This rotate. This is also known as रोटेशनल मोशन, ये भी एक रोटेशनल मोशन है आपका। दिख रहा है आप सबको? फैन जो आपके घर में चलता है, ठीक है, अभी स्लो स्पीड में चल रहा है, ठीक है, अब ये जो स्लो स्पीड में फिर फास्ट हो गया। सो ये क्या शो कर रहा है? ये आपका रोटेशनल मोशन शो कर रहा है, एक ही एक्सिस पे घूम रहा है फैन। दिस इज नोन एज रोटेशनल मोशन। ओके ओके ओके, इज दिस क्लियर टू ऑल ऑफ यू? क्या समझ आ गया है आपको? ओके, नाउ लुक एट द नेक्स्ट, पीरियड और ऑक्सिलेटरी, पीरियोडिक मोशन और ऑक्सिलेटरी मोशन गाइस। व्हेन द मोशन ऑफ द बॉडी रिपीट्स आफ्टर फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम देन द बॉडी इज सेड टू बी इन पीरियोडिक ऑक्सिलेटरी मोशन। गाइस लुक एट हियर, ये जो पेंडुलम देखा है आपने, टू एंड फ्रो मोशन पेंडुलम का देखा है, ऐसे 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 घूमता है, इसको हम ऑक्सिलेटरी मोशन कहते हैं गाइस। दिस इज कॉल्ड एज, जो कि रिपीट होता है फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम में, दैट इज कॉल्ड एज पीरियोडिक ऑक्सिलेटरी मोशन। ओके, पीरियोडिक और ऑक्सिलेटरी मोशन जो है इज द मोशन इन विच बॉडी रिपीट इट्स मोशन आफ्टर फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम, ठीक है। पेंडुलम हो गया, मोशन ऑफ प्लैनेट्स अराउंड द सन हो गया, ठीक है, मोशन ऑफ अ कार, एक सर्कुलर पाथ में अगर एक कार मूव कर रहा है, वो भी हमारा क्या हो गया? पीरियोडिक मोशन हो गया, सेम चीज रिपीट हो रही है ना, उसको हम कहते हैं, ठीक है। तो ऑक्सिलेटरी मोशन में मैंने आपको पहले भी समझाया हुआ है गाइस कि अगर हम इसको पेंडुलम ले ले और ये हमारा मीन पोजीशन है, इफ दिस इज आर मीन पोजीशन, ठीक है, तो मीन पोजीशन से एक्सट्रीम आप लेफ्ट में कितना जा सकते हैं, ठीक है, और उसके बाद वापस यहां पे आगे, फिर यहां पे एक्सट्रीम राइट में कितना जा सकते हैं, वापस अपने मेन पोजीशन पे आना, तो ये मिला के पूरा एक राउंड हुआ, एक चक्कर हुआ, इसको हम कहते हैं दिस वन राउंड इज नोन एज वन ऑक्सिलरेशन। इसको कहते हैं वन ऑक्सिलरेशन, जो कि मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, आई हैव एक्सप्लेन दिस टू यू। सो वन ऑक्सिलरेशन मीन्स कि आप कोई भी ऑब्जेक्ट है, वो पहले एक्सट्रीम लेफ्ट में गया,
एक्सट्रीम राइट में गया और फिर वापस अपने मेन पोजीशन पे आ गया. ये इट मींस इट्स अ वन ऑक्सीलरेशन, एंड जितना इसमें टोटल टाइम लगा दैट इज कॉल्ड एज टाइम पीरियड. तो एक ऑक्सीलरेशन को करने में जितना टाइम लगता है दैट इज योर टाइम पीरियड. और जो मीन पोजिशन है गाइज इसी को कहते हैं मीन पोजिशन, जहां से शुरुआत हो रही है, सेंटर जो है सेंटर. इज दिस क्लियर गाइज? सो यू कैन सी आप देख सकते हैं यहाँ पे ये आपका पेंडुलम है, फिक्स है एक जगह पे, ठीक है, और एक ही चीज आपकी रिपीट होती जा रही है. यू कैन सी ठीक है, एक ही चीज रिपीट हो रही है, ठीक है. सो दिस इज कॉल्ड एज योर क्या, दिस इज कॉल्ड एज ऑक्सिलेटरी मोशन. ओके नाउ लुक एट द नेक्स्ट. ओके नाउ नेक्स्ट इज पीरियोडिक मोशन. सो व्हेन एन ऑक्सिलेटरी मोशन रिपीट इटसेल्फ इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, सो दैट इज कॉल्ड एज पीरियोडिक मोशन. गाइज ऑक्सिलेटरी और पीरियोडिक मोशन में ये फर्क है. ऑक्सिलेटरी मोशन का मतलब होता है सिर्फ टू एंड फ्रो होना, ठीक है, बट वो अगर हम टाइम के अकॉर्डिंग देखें कि कितने टाइम में कितना रिपीट हो रहा है, सो वो पीरियोडिक बन जाता है. फिर ऑल पीरियोडिक मोशन जो है वो आपका ऑक्सिलेटरी नहीं हो सकता, क्योंकि ऑक्सिलेटरी का डेफिनेशन है सिर्फ टू एंड फ्रो मोशन. टू एंड फ्रो मोशन इज नोन एज ऑक्सिलेटरी मोशन, बट अगर हम उसको टाइम के साथ देखा जाएगा कि ऑक्सिलेटरी मोशन रिपीट इटसेल्फ इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, वो पीरियोडिक कहलाता है. बट सारे ऑक्सिलेटरी आपके पीरियोडिक होते हैं. इज दिस क्लियर गाइज? लुक एट हियर, लुक एट हियर, लुक एट हियर गाइज. ये आपका जो पेंडुलम है, ये आपका पेंडुलम शो कर रहा है. This pendulum shows actually your oscillatory motion. और oscillatory motion के साथ ही periodic motion भी show कर रहा है, क्योंकि कितने time में कितनी बारी repeat हो रहा है, that is your periodic motion. और oscillatory to and fro motion भी हो ही रहा है. So have you got it? Is this any problem here? सबको समझ आ गया है? Have you understood? Okay, okay, okay. Thank you so much. Let me see the chart here. Okay, okay, guys, that's great. Now next is, so we have already done, हमने इन सारे rectilinear समझ आ गया है, circular rotation, periodic, I think अब आपको इसमें कोई doubt नहीं है. If anyone will ask you, आप answer दे सकते हो. Exam में भी बहुत 99% chance है कि आपको types of motion से question आए आपका, ठीक है. Oscillatory motion का भी example आपका swing object हो जाएगा, revolution of earth on its रोटेशन अर्थ का, तो ये सारी चीजें जो है कहीं ना कहीं उसका पार्ट है. नाउ गाइज लुक एट हियर, लुक एट हियर, लुक एट हियर. व्हाट डू यू मीन बाय ग्राफ? ग्राफ क्या होता है? आवर नेक्स्ट टॉपिक इज गाइज ग्राफ. हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है? ग्राफ है, ठीक है. सो इस ग्राफ के बारे में जरा पढ़ लेते हैं. ग्राफ क्या है? अ ग्राफ इज अ पिक्चर गाइज और अ डायग्राम दैट शोज रिलेशन बिटवीन टू और मोर वेरिएबल क्वांटिटीज गाइज. एक ग्राफ जो होता है वो एक पिक्चर या डायग्राम होता है जो हमें रिलेशन बताता है टू और मोर वेरिएबल क्वांटिटीज में. कुछ ग्राफ्स जो है गाइज, ग्राफ कैन बी शो इफ वी टॉक अबाउट द डाटा. आपको आई होप कि आपको डाटा के बारे में पता होगा कि डाटा क्या होता है, ठीक है. डाटा इज अ कलेक्शन ऑफ इन्फॉर्मेशन, ठीक है. सो कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन इज कॉल्ड एज डाटा गाइज, ठीक है. सो डाटा का मतलब होता है इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करना. सपोज करो गाइज आपको बर्थडे सेलिब्रेट करना है, ठीक है. आपने बर्थडे के लिए आपने 50 लोगों को इन्वाइट किया है. 50 पीपल आर इन्वाइटेड फॉर योर पार्टी, ओके. Now guys, अब आपको मेन्यू डिसाइड करना है. सो यू हैव आपने उस मेन्यू में मेंशन कर दिया कि ठीक है आपको 50 समोसे लेने हैं, ठीक है. इतने आपका इतने कोल्ड ड्रिंक के बॉटल्स होनी चाहिए. आपने सारी चीजें मेंशन आपने एक रफ एक पेपर पे लिख लिया, ठीक है, कि समोसा आपको 50 चाहिए, ठीक है. आपको फिर स्वीट्स जो है आपको 5 kgs चाहिए, ठीक है. कोल्ड ड्रिंक जो है आपको 10 bottles चाहिए. आपको केक जो है आपको 5 kg का चाहिए. तो सिमिलर वे में आपने और भी काफी सारे आइटम्स इसमें ऐड कर दिए. नाउ गाइस नेक्स्ट इज, ये तो आपका हो गया रफ.
अब जब आप इसको गाइस इसे शो करोगे थ्रू द पिक्चर्स, वो इसको शो करने का डाटा कैन बी शोन बाय गाइस बाय यूजिंग डिफरेंट काइंड ऑफ ग्राफ्स, ठीक है? पाई चार्ट हो गया, लाइन बार ग्राफ हो गया, लाइन ग्राफ हो गया, आपका हिस्टोग्राम हो गया, ठीक है? सो ये काफी सारे जो अलग अलग गाइस, ये जो मैं नाम बता रही हूँ, आपने आई थिंक आपने डेटा हैंडलिंग चैप्टर मैथ्स में ऑलरेडी आपने पढ़ा होगा। तो किसी भी डाटा को शो करने के लिए गाइस हमारे पास बहुत सारे अलग अलग टाइप के ग्राफ्स होते हैं। पाई चार्ट के थ्रू, लाइन ग्राफ, बार ग्राफ के थ्रू हमारा लाइन ग्राफ होता है, हिस्टोग्राम होता है। सो ये कहीं ना कहीं इन सब के थ्रू हम शो करते हैं। तो ग्राफ्स पता चल गया आपको। सो अ ग्राफ और अ चार्ट कैन बी डिफरेंट टाइप्स, अलग अलग टाइप्स के होते हैं, ठीक है? अगर हम बात करें फ्रूट नेम, जैसे बनाना, एप्पल, गुआवा, मैंगो, इनकी परसेंटेज दी हुई है, तो हम इसे अगर बार ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो सिंपल आपको क्या कर रहा है, आपको पता है कि आपको यहाँ पे ये जीरो होता है, यहीं से शुरुआत होता है, दिस इज योर एक्स एक्सिस, ठीक है? दिस इज योर वाई एक्सिस। और आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे फिर आपको ले लेना है, जैसे कि अगर बार ग्राफ उसकी बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आप लिख दो, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने नेम्स लिखे हुए हैं सारे फ्रूट्स के, और फिर यहाँ पे परसेंटेज लिख दी गई। अब देख लिया गया कि कितनी परसेंटेज किसकी है। और आपको यहाँ पे ये नहीं कि जो लिखा हुआ है आपको वही लिखना है, आपको मिनिमम देखना है और मैक्सिमम देखना है। अब मिनिमम 10 है, मैक्सिमम 52 है, तो हम क्यों ना 10-10 का लेके ले, 10, 20, 30, 40, 50, 60%, आपकी मर्जी है। 5, 10, 15, 20 भी ले सकते हैं, वो आपकी मर्जी है, इट्स ऑल अपॉन यू गाइज। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, ये जीरो से स्टार्ट है। अगर आपने यहाँ 5% लिया है तो अगला 10% ही होगा। जितना जीरो और फर्स्ट के बीच में जितना जितना डिस्टेंस होगा या जितना गैप है, ठीक है, जितना डिफरेंस है गाइज, उतना ही डिफरेंस बाकियों के बीच में भी होना चाहिए, ठीक है? यहाँ पे आप चेंज नहीं कर सकते, यू कैन नॉट चेंज योर, इफ यू हैव टेकन एयर टू, इट मीन्स नेक्स्ट नेक्स्ट मस्ट बी फोर। इफ यू हैव टेकन एयर थ्री, फर्स्ट इज थ्री, देन नेक्स्ट मस्ट बी सिक्स, सेम डिफरेंस होना चाहिए। जितना पहले पहले जीरो और पहले यूनिट या जो भी आपने यूज किया है, ठीक है, नंबर जो भी आपने यहाँ पे लिया है, ठीक है, वो उसके और जीरो के बीच में लुक इट या गाइस, यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो इन्होंने सेम लिया, इनमें कोई चेंजेस नहीं। 10-10 का गैप है तो हर एक में 10-10 का ही गैप है। पाई चार्ट के थ्रू, लाइन ग्राफ के थ्रू, बार ग्राफ के थ्रू, किसी के भी थ्रू आप ग्राफ को शो कर सकते हो। इज दिस क्लियर टू ऑल? ओके, नाउ नेक्स्ट इज गाइस डिस्टेंस टाइम ग्राफ। आपके एग्जाम में 99.9% चांस है कि आपका डिस्टेंस टाइम ग्राफ आता ही आता है, ठीक है? दिस इज यूजुअली ड्रॉन एज अ लाइन ग्राफ, एज इट इज टेकन टू वेरिएबल्स, डिस्टेंस और टाइम, दो वेरिएबल लिया जाता है, ठीक है? तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ में गाइस लुक इट हियर, आपको क्या करना है, आपको सिंपल ऐसे ड्रॉ करना है, ये आपका एक्स एक्सिस है, ठीक है, ये आपका वाई एक्सिस है, ठीक है? अब सपोज करो कि आपके पास, अगर मैं बोलूं, ठीक है, आपको ग्राफ ड्रॉ करना है, ये एक्स है, वाई है, एक्स आपका 4 है, ये आपका 6 है, ये 2 है, ये आपका 8 है, ये 5 है, ये आपका 6, अगेन 6 है, ठीक है? तो एक्स एक्सिस में आप देख रहे हो मिनिमम और मैक्सिमम, एक्स एक्सिस में मिनिमम 2 है और मैक्सिमम 5 है, तो मैं क्यों ना 1, 2, 3, 4, 5 ले सकती हूँ, 3, 4, 5, ठीक है, इसे मुझे अच्छे से करने दो, ठीक है? तो ये आपका हो गया 3, 4, 5। यहाँ पे भी आप देख रहे हो कि 6, 8, 8 मैक्सिमम है, तो यहाँ पे भी मैं ले लेती हूँ, ठीक है, 1, 2, 3, 4 ले लेती हूँ, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8, ठीक है? सबके बीच का डिस्टेंस बिल्कुल स्केल से मेजर करके करना है आपको गाइस, इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो अलग नहीं होना चाहिए, ठीक है? आप सपोज करो पहला है आपका 4, ठीक है, एक्स है 4, लुक इट, एक्स 4 है, वाई 6 है, तो 6 ये रहा, तो यहां से डॉटेड लाइन से आप यहाँ पे दिखा दो और इसको यहां से मिला दो, ठीक है? तो ये पॉइंट हो गया पहला। दूसरा है एक्स 2, ये रहा, और वाई 8, तो 8 का मतलब ये रहा, तो यहां पे आ जाएगा, वेट, यहां पे आ जाएगा, ठीक है, ये आ गया आपका दूसरा, ये दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा आपका आ जाएगा 5 है एक्स और 6 है आपका ये, ठीक है, ये आ गया। तो आपका अगर आप ड्रॉ करोगे गाइस तो कैसी लाइन ड्रॉ हो रही है, ऐसे करके हो रही है। इसका मतलब क्या है,
इसका मतलब ये है गाइस कि दिस इज योर नॉन यूनिफॉर्म, मतलब ये नॉन यूनिफॉर्म मोशन के लिए, क्योंकि यूनिफॉर्म के लिए हमेशा स्ट्रेट लाइन बनती है। लुक इट हियर गाइस, मैं आपको दो ग्राफ बना के दिखा रही हूँ, एक यूनिफॉर्म के लिए और एक नॉन यूनिफॉर्म के लिए, एक्स और वाई। ये यूनिफॉर्म मोशन के लिए है, तो आपके एग्जाम में पूछा जाता है यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म के लिए। और सपोज करो कि ये आपका हो गया है नॉन यूनिफॉर्म के लिए, ठीक है। नॉन यूनिफॉर्म मोशन, ठीक है। तो मोशन की बात कर रहे हैं अभी हम, तो एक्स अगर हमने टू लिया, अगर ये फोर लिया, ये फोर लिया, तो सपोज कीजिए कि ये सिक्स लिया, ठीक है। ये हमने सिक्स लिया तो एट लिया, ठीक है। ये हमारा यूनिफॉर्म के लिए हो गया। नॉन यूनिफॉर्म के लिए जैसे टू लिया तो ये फोर अगर हुआ, ये फाइव हुआ, ये एट हुआ, ये सेवन हुआ, ये टेन हुआ, ये हो गया। अब आपको ड्रॉ करना है गाइस ग्राफ। तो ग्राफ ड्रॉ करने के लिए मैंने आपको बता रखा है, आई हैव टोल्ड यू आपको, सिंपल वेट वेट वेट, लेट मी इरेज इट, बाय मिस्टेक ऐसा हुआ है, ठीक है। अब आप ड्रॉ करने दो ग्राफ। ये ड्रॉ किया आपने यहाँ पे और यहाँ पे ड्रॉ किया एक, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। तो ये आपका एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये आपका एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। तो एक्स एक्सिस में आपको मैंने बताया है कि मिनिमम और मैक्सिमम, देखो मिनिमम टू है, मैक्सिमम सिक्स है, तो मैं इसको टू फोर सिक्स ले सकती हूँ, तो टू फोर सिक्स ले लेती हूँ, ठीक है। गैप गाइस सेम होना चाहिए, जितना जीरो और पहले पहले के बीच में जितना गैप है, सबके बीच में उतना ही गैप होना चाहिए। वाई देखो फोर सिक्स एट है, तो मैं यहाँ पे भी क्यों ना टू ले लू, फोर सिक्स एट, सबके बीच में गैप सेम होना चाहिए। इज दिस क्लियर गाइस? आई होप ये क्लियर हो गया होगा आपको। नाउ लुक एट हियर, अब हम ड्रॉ करते हैं। तो एक्स टू है तो वाई फोर है, तो देखो ये फोर और ये टू, ये आपस में यहां आके मिल रहा है, ठीक है। सो दिस पॉइंट इज नोन एज योर फर्स्ट पॉइंट, ठीक है। फर्स्ट है, सेकेंड है आपका एक्स जो है फोर है, और वाई आपका कितना है, सिक्स है। एक्स फोर और वाई सिक्स, लुक एट हियर, मैं डॉटेड लाइन से करती हूँ, ठीक है, क्योंकि ये स्ट्रेट नहीं फॉर्म हो रहा है, ठीक है। यू हैव टू यूज द स्केल, आपको स्केल यूज करना है। ये सेकेंड हो गया, और थर्ड हो गया आपका कि एक्स सिक्स है और ये एट है, तो कहीं ना कहीं ये ऐसे ऐसे आ जाएगा, एट कहीं ऊपर होगा, ठीक है, ये सिक्स यहां से आ जाएगा, तो कहीं यहाँ पे ये आपस में मिलेगा। तो दिस इज योर थर्ड। तो जब आप इसे ड्रॉ करोगे ना, ठीक है, इनको मिलाओगे ना, तो ये एक स्ट्रेट लाइन बनेगी, ठीक है, स्ट्रेट लाइन बनेगी गाइस, ठीक है, ये ऐसे स्ट्रेट लाइन बनेगी, ठीक है। अभी तो स्केल से मेजर करके करोगे तो स्ट्रेट बनेगी, अभी स्ट्रेट नहीं दिख रही है, बट ये स्ट्रेट होती है यूनिफॉर्म। नॉन यूनिफॉर्म में गाइस आप मिनिमम देखो टू है सेवन, मैं यहाँ पे भी टू का गैप ले रही हूँ, टू फोर सिक्स एट, ठीक है। यहाँ पे मैं ले रही हूँ अगेन, ये जीरो है आपका, तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ टेन है ना मैक्सिमम, तो यहाँ पे भी मैं टू टू का ही गैप ले लेती हूँ, टू फोर सिक्स एट और टेन। अब यहाँ पे जब हम करेंगे एक्स टू वाई फोर, तो यहाँ आ गया, लुक इट हियर गाइस, पहला पॉइंट ये हो गया, सेकेंड हो गया एक्स फाइव, तो इनके सिक्स सिक्स और एट के बीच में होगा यहाँ कहीं, ठीक है। तो ये हो गया आपका फाइव और ये हो गया सेवन, सो सिक्स सिक्स और एट के बीच में होगा, ठीक है, ये हो गया, ठीक है, ये हो गया सेकेंड पॉइंट, और थर्ड आपका हो गया ये सेवन, और वाई आपका हो गया टेन, तो टेन आपका हो गया यहाँ और सेवन आपका हो गया यहाँ। तो आप देख रहे होंगे कि आपकी जो लाइन है वो ऐसे ड्रॉ हो रही है, ठीक है, टेढ़ी मेढ़ी ड्रॉ हो रही है ना, लुक इट हियर गाइस, टेढ़ी मेढ़ी ड्रॉ हो रही है। सो ये हमारा नॉन यूनिफॉर्म होता है। नॉन यूनिफॉर्म मोशन का मतलब होता है कि जब लाइन स्ट्रेट ना बने। इज दिस क्लियर? यू कैन सी अ गाइस, लुक इट हियर गाइस, ये जो ग्राफ है ये क्या शो कर रहा है, नॉन यूनिफॉर्म मोशन क्या शो कर रहा है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ है बट ये नॉन यूनिफॉर्म है, ठीक है। इज दिस क्लियर गाइस, ये नॉन यूनिफॉर्म मोशन है, ठीक है। देखो उल्टी टेढ़ी मेढ़ी लाइन बन रही है ना। सम ऑफ द पॉइंट्स टू बी केप्ट इन माइंड व्हाइल चूजिंग द मोस्ट सुटेबल स्केल गाइस, जो कि मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। मैंने आपको जो बताया जीरो और फर्स्ट के बीच में, देखो देखो यहाँ 20 का गैप है, तो अगला 40 ही लिया है, सबके बीच में 20 20 का है।
यहाँ आपने 0 और 10 के बीच में 10 का गैप लिया तो सबके बीच में 10 10 का ही है, ठीक है। सो वेन एवर यू ड्रॉ ग्राफ कीप इन माइंड कि आपने यहाँ क्या लिया, एक्स तो एक्स एक्सिस लिया है। जैसे कि आप अगर ड्रॉ करोगे, अगर डिस्टेंस है, यू हैव टू राइट इट क्लियर कि ये डिस्टेंस है। जैसे कि अगर आप कोई भी ग्राफ ड्रॉ करते हो ना गाइज, अगर आपने यहाँ पे टाइम लिया, यू हैव टू राइट इट टाइम, यहाँ पे टाइम है एरो करके लिख दो, और ये यहाँ पे डिस्टेंस है तो डिस्टेंस करके, ठीक है, एरो ऐसे ऊपर की तरफ दिखा दो, और फिर यहाँ पे जो भी जितने भी आपको स्केल लेना है, जो भी सिलेक्ट करना है करो, एंड फिर बस उसे ज्वाइन करो। तो याद रहे यूनिफॉर्म में आपकी लाइन ऐसे होती है, ठीक है, और नॉन यूनिफॉर्म में आपकी लाइन टेढ़ी मेढ़ी होती है। सो दिस इज योर नॉन यूनिफॉर्म, ठीक है, ये नॉन यूनिफॉर्म के लिए है आपका, और ये वाली जो स्ट्रेट लाइन है, दिस इज योर यूनिफॉर्म मोशन। इज दिस क्लियर गाइस, इज दिस क्लियर? ओके, ये सब मैंने आपको बता दिया है। नाउ लुक एट हियर गाइस, टाइप्स ऑफ मोशन यूजिंग डीटी ग्राफ। सो डिस्टेंस, डीटी मतलब डिस्टेंस टाइम ग्राफ, फुल फॉर्म डिस्टेंस टाइम ग्राफ गाइस। सो डिस्टेंस टाइम ग्राफ गाइस बेसिकली फॉर, या आपका एमसीक्यू में भी आ सकता है, 1 मार्क के क्वेश्चन में भी आ सकता है, कि इसमें ये बताओ कि कौन सा इसमें से ग्राफ है जो रेस्ट पोजीशन शो कर रहा है। तो गाइस याद रखना, कोई भी ग्राफ अगर ऐसा है, इसका मतलब है कि वो जब स्टार्ट ही नहीं हुआ है, कार रेस्ट पोजीशन पे, तभी तो देखो इसी एक्स एक्सिस के पैरेलल में ही लाइन खींची गई है। इसका मतलब है कि पोजीशन पे, कौन से पोजीशन पे, ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है। अगर आप, इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द कार गाइस, सो इट मींस कार इज इन रेस्ट पोजीशन हियर, ठीक है। नॉन यूनिफॉर्म मोशन में हमेशा स्ट्रेट लाइन ड्रॉ होती है। लुक एट हियर, ये जो आपका फर्स्ट है, दिस इज योर फर्स्ट यूनिफॉर्म मोशन, सेकंड रेस्ट पोजीशन पे है, थर्ड देखो गाइस जिगजैग है, और ये भी, ये दोनों नॉन यूनिफॉर्म है। तो नॉन यूनिफॉर्म मोशन गाइस आपका ऐसे भी बन सकता है नॉन यूनिफॉर्म, और आपका नॉन यूनिफॉर्म ऐसे टेढ़ा मेढ़ा वेव्स टाइप भी बन सकता है। इज दिस क्लियर? बट अगर वो स्ट्रेट लाइन होगी तो वो यूनिफॉर्म ही होगा, ये याद कर लो बस आप, कि अगर वो स्ट्रेट लाइन है तो वो आपका यूनिफॉर्म ही होगा, और अगर वो ऐसे एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन है तो वो रेस्ट ही बताता है कि वो रेस्ट पे है। इट मींस कि ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है, वो स्टार्ट ही नहीं हुआ, वो अपनी जगह पे ही खड़ा है। इज दिस क्लियर गाइज? सो टाइम फ्रॉम वन फुल मून टू नेक्स्ट फुल मून इज कॉल्ड एज मंथ। ये एशियन टाइम की बात कर रहे हैं गाइस, मेजरमेंट ऑफ टाइम इन एशियन टाइम। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे आ गए। आई होप कि आप यहाँ तक डिस्टेंस टाइम ग्राफ समझ गए होंगे। आई थिंक यू ऑल हैव अंडरस्टूड। लेट मी सी द चार्ट हियर। आई होप आप सबको समझ आ गया है। थैंक यू सो मच गाइस फॉर टेलिंग मी दैट यू हैव अंडरस्टूड एवरीथिंग। सो गाइस, एशियन टाइम में, पुराने टाइम में, टाइम को हम मेजर करने के लिए फुल मून का यूज करते थे, कि अगर एक फुल मून है इसका मतलब है एक मंथ में, क्योंकि एक मंथ में ही शुरुआत से, मतलब एक फुल मून आ गया। शुरुआत में जब सबसे फर्स्ट पार्ट था मून का, बहुत कम निकला, उसके बाद वो जो लास्ट हम देखेंगे कि वो फुल मून आ गया, इसका मतलब ये एक मंथ पूरा कंप्लीट हो गया। एक सनराइज से गाइस दूसरे सनराइज तक को हम एक दिन माना करते थे पहले के टाइम में, खुद सोचो। और टाइम को मेजर करने के लिए, कि मिनट है, आवर्स है, या फिर आपका सेकंड्स है, उन सब के लिए हम सन डायल, सैंड क्लॉक और वाटर क्लॉक यूज करते थे, ठीक है। तो सन डायल क्या होता है गाइस? इट्स द अर्लीस्ट टाइप ऑफ टाइम कीपिंग डिवाइस, जो हमें टाइम बताता था डे बाय द पोजिशन ऑफ शेडो। शेडो को देख के हम बताते थे, सन की जो रोशनी उस पर पड़ती थी, तो जो सन डायल की परछाई होती थी उससे हम पता लगाते थे कि क्या टाइम है। द सन मूव्स अक्रॉस द स्काई कॉजिंग द शेडो, एक शेडो बनाता था। तो पूरे दिन में सन की डायरेक्शन, अगर यहां से सन, अगर यहाँ ईस्ट से स्टार्ट हुआ, कहीं से भी स्टार्ट हुआ, तो कहीं ना कहीं वो यहां तक जाता है, पोजिशन चेंज करता है, तो यहाँ पे भी इसकी परछाई, जो शेड, इसका शेडो है, वो भी चेंज होता था। उसके अकॉर्डिंग हम पता लगाते थे गाइस की उसके टाइम क्या हो रहा होगा, ठीक है। लुक एट हियर गाइस, ये भी आपका क्या है, सन डायल। लुक एट हियर, सॉरी, कितना प्यारा दिख रहा है ये, वो क्या व्यू है, रियली वेरी नाइस गाइस। लुक एट हियर नेक्स्ट, हैव यू अंडरस्टूड? ये सन डायल समझ आ गया। तो सन डायल क्या था गाइस? ये सबसे अर्लीस्ट, ये सन डायल इसे कहते थे, और इस पे गाइस इसका जो ये निडल था, ये इस तरीके से प्लेस किया गया था कि इस पे जब सन की रेस पड़े तो ये एक शेडो फॉर्म करे, उस शेडो से को देख के हम टाइम का पता लगाते थे। नेक्स्ट इज गाइस सैंड क्लॉक। सैंड क्लॉक जो है, था वो एक ऐसा डिवाइस है बच्चा, उस टाइम पे, अब तो नहीं यूज होता है, उस टाइम पे ऐसा, अब तो शोपीस के लिए यूज करते हैं लोग,
ऐसा डिवाइस हुआ करता था विच यूज टू मेजर द पैसेज ऑफ टाइम। टाइम का इट कॉम्प्राइजेस टू ग्लास, दो ग्लास को क्या करते थे उसके नैरो नेक जो नेक होता था उसको जोड़ देते थे, ठीक है, और अलाउ करते थे कि बहुत ही छोटे से होल से वो उसमें सैंड को उसके अंदर आता रहे। और बेसिकली बच्चा ये ना 1 घंटा ले लेता था, ठीक है। सैंड क्लॉक जो हम सेकेंड्स को का पता लगाने के लिए हमारे पास कुछ नहीं था, ठीक है। हम हाँ आर का जरूर पता लगा सकते थे कि ये 1 आर तक, इसको इस तरीके से बनाया जाता था कि इसको 1 आर लगता ही था एक से दूसरे में ट्रांसफर होने में, तो हम उसके अकॉर्डिंग पता लगा लेते थे। नेक्स्ट डे गाइस वाटर क्लॉक। सो वाटर क्लॉक यूजेस द फ्लो ऑफ वाटर टू मेजर द टाइम। यहाँ पे क्या करते थे गाइस, एक आपने एक लिया, बीकर लिया, एक और बीकर लिया, ठीक है, इसका इसका जो टैप था उससे ड्रॉप वाइज ड्रॉप पानी इसमें गिराते रहे, ठीक है, और देखते थे कि ये पूरा खाली होके ये फिल कितनी देर में होता था, तो उससे हम पता लगाते थे कि क्या टाइम हो रहा है। एंड वाटर इज ड्रेन स्लोली एंड इवनली आउट ऑफ द कंटेनर, और वहां हमें टाइम का पता लगाते थे। इससे भी हमें सेकेंड्स का पता नहीं लगता था, हमें मिनट्स का पता नहीं लगता था, ये भी आर के लिए ही बेसिकली होता था कितने घंटे हुए हैं। इज दिस क्लियर गाइज, इज दिस क्लियर? नाउ नेक्स्ट इज गाइज, हैव यू अंडरस्टूड पहले के टाइम में किन किन वाटर क्लॉक क्या होता है, किस तरीके से एक कंटेनर में पानी भरा फिल किया जाता है, उसको ड्रॉप वाइज ड्रॉप एक छोटा सा होल करके दूसरे कंटेनर में आप घर पे भी बना सकते हो गाइज। ये तो सिंपल दो बॉटल को कनेक्ट किया गया है बस, और टाइम नोट डाउन कर लेना कि इसका लेवल पूरा इसके अंदर कितनी देर में जा रहा है। इज दिस क्लियर? नेक्स्ट इज गाइस एम्पलीट्यूड टाइम पीरियड एंड ऑक्सिलरेशन। यहाँ पे आपका पूरा टॉपिक खत्म होता है। लुक इट हियर गाइस, मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, ठीक है। एक पेंडुलम है गाइस, एक पेंडुलम है, तो ये जो गाइस ये अपना इक्विलिब्रियम पोजीशन का मतलब होता है गाइस मीन पोजीशन, ठीक है। तो मीन पोजीशन पे अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है, मतलब जो अपने स्टार्टिंग पॉइंट पे वहां से जो एक्सट्रीम में लेफ्ट में जा रहा है, तो ये जो यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस दूरी है गाइस उसे हम कहते हैं एम्पलीट्यूड। हैव यू अंडरस्टूड? तो यहाँ पे एम्पलीट्यूड लेफ्ट की तरफ भी है और यहां से यहां तक ये भी एम्पलीट्यूड है, दिस इज ऑल्सो योर एम्पलीट्यूड। तो यहां से लेके यहां तक के बीच के डिस्टेंस को एम्पलीट्यूड कहते हैं। सिमिलरली यहां से यहां तक के डिस्टेंस को एम्पलीट्यूड कहते हैं, पूरे को एम्पलीट्यूड नहीं कहते, एम्पलीट्यूड बस मीन पोजीशन से एक्सट्रीम लेफ्ट तक का। इज दिस क्लियर? इज दिस क्लियर? और मैंने आपको टाइम पीरियड जो यहाँ पे शो कर रखा है, ये मैंने आपको टाइम पीरियड ऑक्सेलरेशन भी बताया है। टू एंड फ्रो मोशन, मतलब एक बॉब है वो लेफ्ट में एक्सट्रीम में जाना, राइट में एक्सट्रीम में जाना, वापस अपने मीन पोजिशन पे आना, ये इसका मतलब है वन ऑक्सेलरेशन, ठीक है, इट मीन्स वन ऑक्सेलरेशन। और इसको करने में टोटल टाइम जितना लगता है, तो टोटल टाइम टेकन बाय दिस बॉब टू कंप्लीट वन ऑक्सिलेशन इज नोन एज टाइम पीरियड, उसे टाइम पीरियड कहता है। इज दिस क्लियर? लुक एट हियर, जरा देख लेते हैं कितना प्यारा है ये। ओके, दैट्स ग्रेट गाइस, बहुत ही अच्छा है ये तो। लुक एट हियर गाइस, सो ये जितना एक्सट्रीम में गया, यहां तक गया ना एक्सट्रीम में, और अगर इसका मीन पोजिशन शुरुआत में यहां था, तो यहां से यहां तक के डिस्टेंस को हम कहेंगे एम्पलीट्यूड गाइस, ये हमारा एम्पलीट्यूड होता है। इज दिस क्लियर? देखो जितना एक्सट्रीम में जा रहा है, यहां तक जा रहा है, तो वो हमारा एम्पलीट्यूड होता है। लुक इट हियर, ये इस पोजीशन से वहां पे जा रहा है, दिस इज योर कॉल्ड एज एम्पलीट्यूड। इज दिस क्लियर टू ऑल? इज दिस क्लियर? कोई डाउट है यहां तक आपको? हैव यू अंडरस्टूड एवरीथिंग गाइज? व्हाट एवर आई हैव टॉट यू, आपको समझ आ गया हो आई थिंक। और आपका जो आगे के टॉपिक्स है गाइस वो हम डेफिनेटली पढ़ने वाले हैं, ठीक है, आप लोगों को। सो आर यू गाइस, आर यू अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग? मैं कुछ भी पढ़ाती हूँ या पढ़ा रही हूँ, आप सबको समझ आ रही है सारी चीजें, ठीक है। सो गाइस दिस इज योर, एक्चुअली दिस इज योर एम्पलीट्यूड, ये आपका मीन पोजिशन है, दिस इज योर मीन पोजिशन, ठीक है, ये आपका मीन पोजीशन है। और यहां से देखिए, यहां से यहां आया, ठीक है, फिर यहां से वापस यहां गया, और फिर ये पेंडुलम जब गाइस यहां से वापस यहां आएगा, ठीक है, तो वो इट मींस वन ऑक्सीडेशन, वन कंप्लीट ऑक्सीडेशन। इज दिस क्लियर? सो ये था आपका कंप्लीट चैप्टर।
ठीक है, आप जरा ये क्वेश्चन सॉल्व कर दो गाइस। ठीक है, अ सिंपल पेंडुलम टेक्स 32 सेकंड टू कंप्लीट 20 ऑसिलेशंस, व्हाट इज द टाइम पीरियड। सो आपको यहाँ पे टाइम पीरियड निकालना है, तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला सबसे पहले पता होना चाहिए गाइस आप सबको। ठीक है, ये क्वेश्चन गाइस आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, आता ही आता है आपके एग्जाम में। ठीक है, सो टाइम पीरियड इज इक्वल टू नंबर ऑफ ऑक्सीलरेशन गाइस अपॉन टोटल टाइम, कितना टाइम लगा। ठीक है, तो नंबर ऑफ ऑक्सीलरेशन कितना है गाइस, 20। ठीक है, ठीक है, और अ सिंपल पेंडुलम टेक्स कितना कितना लगा रहा है। यू कैन सी, यू कैन गिव मी द करेक्ट आंसर या। ओके, मैं देख लेती हूँ जरा बच्चों के चार्ट को। ओके, आई एम सीइंग द चार्ट या। ओके ओके ओके, दैट्स ग्रेट। ठीक है, दैट्स ग्रेट गाइस। ठीक है, सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टाइम पीरियड इज इक्वल टू नंबर ऑफ ऑक्सीलरेशन पर यूनिट टाइम। ठीक है, कितना नंबर ऑफ ऑक्सीलरेशन, लुक एट हियर, टोटल नंबर ऑफ ऑक्सीलरेशन पर यूनिट टाइम, कितना टाइम लगा टोटल। ठीक है, सो इसका आंसर जो हो जाएगा हमारा, यस। अब आप मुझे बताओ, मैं अब ये क्वेश्चन नहीं करूंगी, अब मैं आपका जब नेक्स्ट क्लास लूंगी ना, अब आप यू हैव टू टेल मी कि ये 32/20 होगा, यहीं पे मैं छोड़ के जा रही हूँ आप लोगों को, या 20/32 होगा। दिस इज माई क्वेश्चन, यू हैव टू गिव मी आंसर, इसका आंसर दो, इसका सही आंसर क्या होगा। मैं बता देती हूँ आपको वैसे एक चीज, ठीक है, इसका आंसर अगर इसे सॉल्व करेंगे तो 0.6 होगा, और इसको आंसर सॉल्व करेंगे तो 1.6 होगा। तो इनमें से कौन सा आंसर, विच वन इज करेक्ट, विच वन इज करेक्ट। नाउ दिस इज योर होमवर्क गाइस, मुझे ये होमवर्क कंप्लीट चाहिए, मैं आपसे पूछूंगी नेक्स्ट टाइम, और मैं देखना चाहती हूँ कि आप लोग कितना दिमाग लगा के सही आंसर दे पाते हैं या नहीं दे पाते। सो गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस सेशन गाइस, आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस होल चैप्टर, आई हैव फिनिश्ड दिस चैप्टर, एंड आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड ईच एंड एवरीथिंग, व्हाट एवर यू वांट टू आस्क रिलेटेड टू दिस चैप्टर गाइस। इफ यू हैवंट अंडरस्टूड दिस चैप्टर, लाइक दिस इज प्रीमियर प्रीमियर गाइस, यू कैन राइट इट इन चैट, स्टिल आई एम ऑनलाइन हियर, मैं देख रही हूँ आप सबके चैट्स यहाँ पे, आई कैन क्लियर योर डाउट्स, एंड इवन चैट पे पॉसिबल नहीं होगा तो मैं कोई भी लाइव क्लास में आपको आके आई विल क्लियर योर डाउट्स। थैंक यू सो मच फॉर अटेंडिंग माई क्लास, लव यू गाइज, लव यू सो मच, थैंक यू सो मच गाइज, थैंक यू सो मच। सो मिलते हैं एक ब्रेक के बाद गाइज, एक नए चैप्टर के साथ, मजे से आप सबको कल वापस 8 o'clock, वी विल अगेन मीट एट 8 o'clock, सो बी देयर एंड प्लीज डोंट मिस अ सिंगल क्लास, सीमा मैम की हर एक क्लास अटेंड करनी है आप सबको। ओके गाइस, ओके ओके, बाय बाय गाइस, लव यू, बाय बाय। एंड गाइस, वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर, सीमा SEEMA10 इज माय कोड, यू हैव टू सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर, जितना ज्यादा करोगे मेरे लिए उतना अच्छा है। इफ यू वांट मी टू टेक योर क्लासेस एंड सेशंस इन कमिंग ईयर्स एंड मंथ्स गाइज, 8th 9th 10th में भी मैं आपको पढ़ाऊं, उसके लिए आपको मेरी थोड़ी हेल्प करनी पड़ेगी। ओके, सो हेल्प करने के लिए तैयार हैं आप सब, मैम का, सीमा मैम का, तो जितना ज्यादा शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, नाउ क्लिक क्लिक द रेड बटन गाइज, वहां पे प्रेस करो लाइक बटन को, और सीमा मैम को ज्यादा से ज्यादा फॉलो करो। ओके, स्पेशल क्लास में। ओके गाइस, बाय बाय गाइस।